आज बनाने वाले ट्रक ट्रक का आधा काम तो हो चुका है, आधा काम अभी हो रहा है। और जहाँ पर हमें कुछ स्टाइल बनाना है, डिजाइन बनाना है, यहाँ पर बना दिया है। तो बाकी तुम लोग को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। और अभी हम लोगों को काम खत्म नहीं हुआ है, अभी हमें कलर बनने हैं। प्लीज इस पर लाइक मतलब 250 लाइक कंप्लीट कर देना अगर हो सके तो यहाँ पर हम लोग कलर बनना स्टार्ट करते हैं। जहाँ पर हम लोगों ने कलर भर दिया है और उसके बाद फिर हम लोगों ने सारा काम खत्म कर दिया। गेम प्ले मतलब आपको ड्राइंग कैसा लगा कमेंट करके बताना। मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक।